اللهم صل على محمد وعلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا بنت رسول الله السلام عليك يا بنت نبي الله السلام عليك يا بنت حبيب الله السلام عليك يا بنت خليل الله السلام عليك يا بنت صفي الله السلام عليك يا بنت امين الله صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد اللہ محمد وآل محمد یہ گفتگو جاری تھی جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے متعلق کہ انہوں نے خطبہ فدق میں فرمایا ایوہ الناس اے لوگو اے علمو انی فاطمہ مجھے جانو یعنی پہلا جملہ ہی یہ کہا کہ مجھے پہچانو میری معرفت رکھو کہ میں فاطمہ ہوں بہت زیادہ اہمیت ہے معرفت کی کسی شخصیت کے حوالے سے جب معرفت ہوگی تو ہمارے اعمال ہمارا ادب اس شخصیت کے لحاظ سے زیادہ بڑھے گا کسی شخصیت کے بارے میں اگر معرفت ہو ہی نہ ہم با ادب کبھی بھی نہیں بنتے تو معرفت ضروری ہے اور اس دوران خطبہ دینا اس جگہ پہ خطبہ دینا جہاں مخالف تھے جناب زہرا سلام اللہ علیہا نے توحید سے شروعات کی ہم سے شروعات کی رسول خدا کی بعثت سے شروعات کی اپنا تعارف کرایا کہ میرے باپ ہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے بعد اپنا تعارف کرایا کہ مجھے جانو کہ میں فاطمہ سلام اللہ علیہا ہوں آتے ہیں شروعاتی مقدمات کے جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے مقامات کو جاننے کے لیے کہ قرآن کریم میں ان کے مقامات کیا ہے یا دوسروں کی نسبت جو ہے ان کے مقامات کہ دوسروں سے یہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا افضل ہیں ہم نے کہا تھا کہ افضل کون سی نفسی ذاتی مطلق افضلیت یہ کون سی ہے جناب زہرا کی نفسی ٹھیک رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم جو والد ہیں جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے قرآن ان کے بارے میں کہتا ہے وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ نہیں وہ بولتے ان کی منطق ان کی زبان وحی الٰہی کے مطابق ہے بس رسول خدا اگر وحی الٰہی کے مطابق بولتے ہیں تو نتیجہ کیا نکلے گا رسول خدا کی جان کا ٹکڑا روح کا ٹکڑا کیسے بولے گا وحی الٰہی سے بولے گا وحی الٰہی سے بولے گا اہل سنت کی بہت ساری روایات کچھ روایات مقبولہ نہیں ہیں جنہیں ہم مانتے نہیں کچھ روایات ہمارے ہاں مقبولہ ہیں کیوں کیونکہ وہ ہماری کتابوں میں جو موجود روایات ہیں ان کی تائید کرتی تو اس وجہ سے وہ ہمارے ہاں کیا ہیں مقبولہ ہیں بس یہ ذہن میں رکھیے گا بسا اوقات ممکن ہے کوئی اعتراض کر سکتا ہے کہ آپ حوالہ کیوں دے رہے ہیں اہل سنت کی کتاب کا تو جواب یہ ہے کہ وہ روایت جو ہمارے ہاں مقبولہ ہے وہی روایت اسی روایت کی تائید اہل سنت کی کتاب میں سے ایک روایت کر رہی ہے تو وہ ہمارے ہاں جو پہلے سے مقبولہ ہے تو وہ بھی کیا بن جائے گی مقبولہ بن جائے گی ذرا غور سے دیکھیں کہ اہل سنت کی کتابوں میں جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے بارے میں کیا کیا روایات آئی ہیں مسند احمد حنبل ہے جلد نمبر 4 ہے صفحہ نمبر 406 رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انہوں نے زمین پہ 4 الفاظ لکھے پھر فرمایا صحابہ سے کہ جانتے ہو کہ یہ کون ہے صحابہ نے کہا کہ خدا اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے رسول خدا نے فرمایا افضل نساء اہل الجنہ یہ 4 افضل نساء اہل الجنہ یہ سوال تھا رسول خدا کا پھر رسول خدا نے صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا خدیجت بنت خویلد فاطمہ بنت محمد آسیہ بنت مزاحم امراۃ فرعون و مریم ابنت عمران مریم عمران کی بیٹی یہ مسند احمد حنبل جلد نمبر 5 میں اسی طرح کی اور بھی روایات آئی ہیں بہت ساری کتابوں میں یا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسبک من نساء العالمین کہ دنیا کی
जो तुम्हारे लिए काफी हैं कि सैयद नसाइल आलमीन कौन कौन सी हैं, मरियम इब्नत इमरान, खदीजता बिनत खुवैलद, फातिमा बिनत मोहम्मद, आसिया इमरात फिरौन। ठीक, बस सैयद नसाइल आलमीन कितनी औरतें हैं? चार, जनाब खदीजा सलाम अलैहा, जनाब जहरा सलाम अलैहा, जनाब आसिया और जनाब मरियम। ठीक, अब इनमें से नफ्सी फजाइल की मालिका, मुतलक फजाइल की मालिका कौन है? जनाब जहरा सलाम अलैहा। ये भी उनकी ही रवायतें हैं, हमारे यहां तो हैं ही जो साबित करती हैं जनाब जहरा सलाम अलैहा की मुतलक फजीलत को। उनके यहां जो रवायतें हैं वो भी बताती हैं, जैसे सही तिर्मिज़ी में है कि फातिमतो सैयदत निसाइल आलमीन या सैयदतो निसाए अहलिल जन्ना, ये दोनों रवायतें आई, आलमीन भी आया है और सैयदत निसाइल अहलिल जन्ना, जो अहले जन्नत हैं जिसमें जनाब खदीजा भी हैं, जनाब आसिया भी हैं, जनाब मरियम भी। अब इनमें दाखिली जब मुकायसा करें आप, तो दाखिली मुकायसे में आपको हतमियत आपको समझ आएगी कि जनाब जहरा सलाम अलैहा की फजीलत फजीलत मुतलका है। ठीक, रसूल खुदा के पास जनाब हुजैफा आए सही तिर्मिज़ी में, नमाज साथ पढ़ी और रसूल खुदा को कहा मेरी मां और मेरे लिए इस्तगफार करें। रसूल खुदा ने फरमाया हुजैफा खुदा ने तुझे और तेरी मां को बख्श दिया। ए हुजैफा और कोई है हाजत तुम्हारी? ये फरिश्ता आया है मेरे पास ताकि मैं इसे कहूं, मेरे पास आके इसने ये कहा है। गौर से सुनिएगा, यानी हुजैफा को क्या बता रहे हैं रसूल खुदा, अल फातिमतु सैयदते निसाए अहलिल जन्ना व इन्नल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहलिल जन्ना, सैयदा शबाब अहलिल जन्ना। बस रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब हुजैफा को यह भी खबर सुनाई कि खुदावंद आलम ने तुम्हें बख्श दिया, खुदावंद आलम ने तुम्हारी बख्शिश का सामान फराहम कर दिया है और तुम्हारी मां का। एक दो ये खबर भी सुनाई कि इस फरिश्ते ने मुझे क्या कहा। ठीक, अब जी सवाल ये बहुत ही मुहिम सवाल, जितना ज्यादा हम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फजाइल को जानेंगे उतना ज्यादा हमें फजाइल किसके समझ आने चाहिए? जनाब जहरा सलाम अलैहा। जितने ज्यादा फजाइल मौला अली अलैहि सलाम के हम साबित करें उतने ज्यादा फजाइल किसके साबित होते जाएंगे? उसी तरह ही साबित होते जाएंगे किसके? जनाब जहरा सलाम अलैहा। या तीसरा तरीका दाखिली मुकायसा, जितना ज्यादा हम कुरानी इन औरतों को हम पहचानेंगे जिसमें जनाब मरियम भी हैं, जनाब खदीजा सलाम अलैहा भी हैं, जनाब आसिया भी हैं, जितना हम इनको पहचानेंगे उतना ज्यादा हम उतना ही बढ़ के यानी सैयदी सियादत के साथ सरदारी के साथ फजाइल साबित होते जाएंगे जनाब जहरा सलाम अलैहा सियादत के साथ। कमाल यह है कि आप जनाब मरियम की जो फजाइल बयान हुए हैं उसी फजीलत को जनाब जहरा के लिए साबित करें और सियादत के साथ हो, सरदारी के साथ हो। ठीक, रूहुल मानी तफसीर है जनाब आलूसी, अल्लामा आलूसी बहुत ही प्यारी तफसीर है, फरमाते हैं सूरह आल इमरान की आयत नंबर 33 की तफसीर करते हुए कि खुदावंद आलम ने खिताब किया जनाब मरियम से, गौर से सुनिएगा, इन्नल्लाह इस्तफाके वतहरके वस्तफाके अला निसाइल आलमीन, बेशक खुदावंद आलम ने तुम्हें चुन लिया, खुदावंद आलम ने तुम्हें मुतहर बनाया और खुदावंद आलम ने तुम्हें चुन लिया किस पर? कायनात की औरतों पर। जनाब आलूसी क्या कहते हैं, गौर से सुनिएगा, मेरा अकीदा यह है, मैं कायल हूं कि जनाब फातिमा सलाम अलैहा जनाब मरियम से अफजल है, क्योंकि जनाब फातिमा रसूल खुदा की रूह हैं,
रसूल खुदा का टुकड़ा है और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है, आके शुरू होते हैं। रसूल खुदा अव्वल सादिर, रसूल खुदा अव्वल नूर हैं, रसूल खुदा अव्वल तौहीद का इकरार करने वाले हैं, रसूल खुदा इंसान कामिल हैं, रसूल खुदा हर मौजूद के सैयद, हर मौजूद के सैयद हैं। खुद ही फरमाया, ये हदीस है रसूल खुदा की, अपने अल्फाज हैं, अन सैयद वल्द आदम, मैं औलाद आदम का सरदार हूं, सैयद हूं, वला फक्र, मैं इस पे इतराता नहीं, मैं इस पे इतराता नहीं। जनाब आलूसी क्या कहते हैं, हर मौजूद के सैयद हैं और सबसे ज्यादा अफजल हैं, वजूद के गुंबद हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वजूद के सुतून हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पूरा वजूद, पूरा निजाम खड़ा है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तभी खुतबे फदक में क्या कहा, ताअतुना निजामन लिल मिल्ल, हमारी इताअत निजाम, जनाब जहरा सलाम अलैहा ने, क्यों, क्योंकि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पूरे इस जहां का निजाम खड़ा है। सादरे अव्वल, वजूद सैयद, ठीक, जनाब जहरा सलाम अलैहा भी क्या हो गई, अव्वल सादर हो गई, तौहीद अव्वल नूर हो गई, रसूल खुदा का टुकड़ा है, तो फिर वो भी क्या बन गई, सैयदा बन गई। बस जरूरी है, जनाब आलूसी क्या कहते हैं, बस जरूरी है कुरान में जनाब मरियम को समझना, ताकि बतरीके आला जनाब सैय जनाब फातिमा सलाम अलैहा समझ आ जाए। कितना अहम नुक्ता, हम ऐसे कुरान की तरफ नहीं गए, बस जरूरी है कुरान में जनाब आसिया को समझना, ताकि बतरीके औला कौन समझ आ जाए, जनाब फातिमा सलाम अलैहा। जरा अदब देखें जनाब आसिया का, क्या दुआ कर रही हैं, गौर से सुनिएगा, रब इब्नली इंदक बैतन फिल जन्न, जरा अदब देखें, रब इब्नली, हम होते तो क्या करते, रब इब्नली बैतन, घर को पहले लाते, इंदक को बाद में लाते, ये क्या कर रही हैं, रब इब्नली इंदक बैतन, तेरे पास हो वो घर मुझे चाहिए, ना कि वो घर जो तेरे बाद आए। बैतन को पहले नहीं लाई, और ये ही करेक्टर सियादत के साथ, सरदारी के साथ जनाबे जहरा सलाम अलैहा में नजर आएगा। यही आप देखें कि जनाबे जहरा सलाम अलैहा भूखी हैं, खाने के लिए घर में कुछ नहीं, मेहराब इबादत में इबादत कर रही, मेहराब इबादत में इबादत कर रही हैं, और दुआ क्या कर रही हैं, खुदा तेरा कुर्ब चाहिए, खुदा मैं तेरे कुर्ब को तलाश कर रही हूं। आखिरी दुआ जो शब को की है वो पूरी जनाब जारा की, हे खुदा मैं तेरे कुर्ब को चाहती हूं, हे खुदा मैं तेरे करीब आना चाहती हूं। ये नहीं कहा कि मुझे घर चाहिए, मुझे जन्नत चाहिए, नहीं, तेरा कुर्ब चाहिए खुदा बंदे आलो। बड़ा जरूरी है कुरान में जनाब आसिया को समझना या जनाब मरियम को समझना। आते हैं और कुरान करीम की नजर में जनाब मरियम क्या, कुरान करीम ने जनाब मरियम को बहुत सारे खिताब दिए, बहुत सारे किताबों से नवाजा है, उन्हीं किताबों में से एक गौर से कि वो मर्जूका थी, खुदा के हाथ से रिज्क पा रही थी। कुरान करीम ने क्या कहा सूरह आले इमरान में, कुल्लमा दखल अलैहा ज़करिया अल-महराब, जब भी जनाब ज़करिया उनके पास मेहराब इबादत में दाखिल होते, वजद इंदहा रिज़कन, वो पाते उनके पास रिज़्क को, काल या मरियम, कहते ए मरियम, अन्ना लक हाजा, ये कहां से आया है, कालत हुआ मिन इंदिल्ला, इन्नल्लाह यरज़ुकु मन यशा बिगैर हिसाब, बस मर्जूका हुई, खुदा खुदा रिज़्क फराहम करने वाला उन्हें। यही सिफ्त आपको जनाब जहरा में सरदारी के साथ नजर आएगी। इसी के जेल में जो हदीस आई है वो जरा गौर से सुनिए या पढ़ें आप, कि
जब यतीमों को, असीरों को, मिस्कीनों को खाना दिलाया, खाना दिया और खुद भूखे रहे, उसके बाद अली अलैहिस्सलाम ने गजाई जरूरियात को पूरा करने के लिए कर्ज लिए और घर की जानिब रवाना हुए तो रास्ते में जनाबे मिकदाद को देखा। जनाबे मिकदाद जो परेशान थे क्योंकि उनका खानदान भूखा था, अली अलैहिस्सलाम ने कर्ज लिया हुआ सारा पैसा जनाबे मिकदाद को दिया और घर जाने के बजाय नमाज के लिए, नमाज अदा करने के लिए मस्जिद नबी में आए। मस्जिद नबी में रसूल खुदा की इमामत में नमाज पढ़ी। जो ही नमाज खत्म हुई रसूल खुदा ने कहा कि आज मैं आपका मेहमान। रसूल खुदा सात घर में चले आए, सात घर में आए और घर में देखा जनाब जहरा सलाम अलैहा मेहराब इबादत में इबादत कर रही। और जो ही रसूल खुदा की आवाज उनके कानों में पड़ी फौरन आई और खाना खाना कासे ले आई भरे हुए खाने के और सामने रख। सवाल किया मौला अली अलैहिस्सलाम ने कि घर में कुछ नहीं था, फाके थे, ये कहां से आ गया? रसूल खुदा ने जवाब दिया कि अली तुम लोगों ने इन्फाक किया और वो इन्फाक इस सूरत में खुदावंद आलम ने कबूल किया, इन्नमा नुतेमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदो जज़ा वला शुकूरा। ये मकाम सियादत, मकाम सरदारी देख, मरजूका थी, खुदावंद आलम से रिज़्क पाती थी। इन्नल्लाह यरज़ुकु मन यशा बिगैर हिसाब। ठीक, ये पहली सिफ्त, बस कुरान करीम में पहली सिफ्त, एक सिफ्त जो बयान हुई है जनाबे मरियम की वो है मरजूका और जनाबे जहरा सलाम अलैहा के लिए बतौर सियादत, बतौर सरदारी वो साबित है। ठीक, पहली। दूसरी सिद्दीका, कि वो सिद्दीका थी, मकामे सिद्ध पे पहुंची हुई थी। जनाबे जनाबे फातिमा सलाम अलैहा के लिए भी ज्यारत के जुमले हैं ये, अस्सलामु अलैका अय्यतुहस सिद्दीकतुल शहीद। ठीक, अब जी सादिक बनता कैसे इंसान? सादिक बनता है इंसान सिद्क के, पहले माना हम कर लें, चार माना है सिद्क के। पहला, जो झूठ नहीं बोलता, अव्वल। दूसरा, हमेशा अमरे हक की तस्दीक करने वाला। तीसरा, जिसकी आदत सच हो। चौथा, जिसका अमल हदफ के मुताबिक हो, जो हर अमल में 100 नंबर ले उसे सादिक कहा जाता। जो हर अमल में कितने नंबर ले, 100% अमल में पूरा उतरे। क्या कहते ज्यारतनामे में, या मुमतहना इम्तनहकल्ला, खुदा ने तुम्हारा इम्तिहान लिया जिसने तुम्हें खलक किया और तुम पूरी उतरी, तुम पूरी उतरी। जनाब जहरा सलाम अलैहा पूरी उतरने वाली सिद्दीका। इम्तिहान हमने कहा था, इम्तिहान यानी क्या, अमल में, अमल में अमल मकसूद हो तो खुदा, अमल में मजबूती मकसूद हो तो खुदा बंदे का इम्तिहान लेता। जनाब जहरा सलाम अलैहा अमल में पूरी नजर आएंगी आपको, चाहे वो बेटी होने के लिहाज से है, चाहे वो मां होने के लिहाज से है, चाहे वो बीवी होने के लिहाज, चाहे वो उनकी जरूरत मुआशरे को है कि मुआशरे में जाके विलायत का दिफा किया जाए, बताया जाए कि वली हक रसूल खुदा की रहलत के बाद बताया जाए कि वली हक कौन है, हकीकी कौन है, साबित किया जाए और साबित करने के लिए प्रोग्रामिंग करें और प्रोग्रामिंग करके बताएं। ठीक, बस सिद्दीका है जनाबे जहरा सलाम अलैहा। तभी जनाबे आयशा फरमाती हैं, मा राई तो अहदन अस्तको मिन फातिमा, मैंने किसी को सिद्दीक, सिद्दीका या सिद्दीक नहीं पाया फातिमा के अलावा और फातिमा के बाप के अलावा। ये
जनाबे आशा ने तस्दीक की, ये हमारे लिए क्या होगी, रवायत मकबूला होगी। ठीक, यहां अली अलैहिस्सलाम से रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, तीन फजीलतें तेरे पास हैं जो इस जहां में किसी को नहीं मिली। पहली, तुम मेरे दामाद। दूसरी, हसन और हुसैन तेरे फर्जन हैं जिन जैसा कोई नहीं रूए जमीन। और तीसरी, तुम्हारी बीवी सिद्दीका है जो मेरी बेटी है और रूए जमीन पे इस जैसी सिद्दीका कोई नहीं। ये सैयदतु सिद्दीकात, इस जैसी सिद्दीका कोई नहीं। बस रवायात और वाकयात साबित करते हैं कि जनाब ज़हरा सलामुल्लाहा सैयदतु सिद्दीकात हैं, कि जनाब आसिया भी सिद्दीका हैं, जनाब मरियम भी सिद्दीका हैं, जनाब खदीजा भी सिद्दीका हैं, लेकिन सैयदतु सिद्दीकात कौन है, जनाब ज़हरा सलामुल्लाहा। ठीक, अल्लामा तौतवी फरमाते हैं कि सिद्दीक से मुराद क्या है, गौर से सुनिएगा। जो कुरान में आया यूसुफ अय्युहस सिद्दीक, अल्लामा तौतवी फरमाते हैं जो गुफ्तार में सच्चा हो और किरदार में पाक हो उसे सच्चा कहा जाता है, उसे सिद्दीक कहा जाता है, क्योंकि जिंदान में जनाबे यूसुफ के किरदार और ख्वाब की ताबीर, किरदार फैली, ख्वाब की ताबीर का क्या है, कौली, गुफ्तार, ख्वाब की ताबीर सच्चे होने की अलामत थी और सारे उनके सच्चे होने की गवाही देते थे, सारे। इसी तरह रसूल खुदा सल्लल्लाहु सादिक और अमीन मशहूर, सारे रसूल खुदा के सच्चे होने की क्या देते थे, गवाही देते थे। और जनाब ज़हरा सलामुल्लाहा सैयदु सिद्दीकात। ठीक, एक दूसरी से तीसरी, जनाब ज़हरा सलामुल्लाहा सैयदतुल मुहद्दिसात। जिस तरह मुहद्दिसा कौन है, कुरान करीम ने सिफ्त बयान की है मुहद्दिसा होने की, किसकी, जनाब मरियम। हमने कल सिफ्त बताई थी कि पूरे तीन महीने इमाम खुमैनी की नजर में सबसे बड़ी फजीलत जनाब ज़हरा सलामुल्लाहा की यह है कि पूरे तीन महीने रसूल खुदा की रहलत के बाद मुसलसल लगातार जनाब जिब्राइल नाजिल होते रहे। ये फजीलत किसी को नहीं मिली। मुहद्दिसा, बस कुरान करीम ने जनाब मरियम को मुहद्दिसा कहा है, तो फरिश्ता आके जनाब मरियम से बात करता था। और इसी तरह मुहद्दिसा हैं जनाब ज़हरा सलामुल्लाहा, जनाब ज़हरा सलामुल्लाहा मुहद्दिसा हैं। ठीक, चौथी सिफ्त के वो मुस्तफा हैं, जनाब मरियम मुस्तफा हैं। इन्नल्लाह हस्तफा के, मुस्तफा बनता कब इंसान, हमने कहा था पहले मुखलिस बने फिर खुदा उसे मुखलिस बनाता है, मुखलिस जब बनाए तो वो मुस्तफा और मुज्तबा बन जाता है, जब पूरा उतरे तो वो क्या बन जाता है, मुज्तबा या मुस्तफा बन जाता है। जनाब ज़हरा सलामुल्लाहा मुस्तफा हैं और मुस्तफा होने के लिए तहारत का होना जरूरी। सैयदुत ताहिरात, सैयदुल मुस्तफात जनाब ज़हरा सलामुल्लाहा। ये गवाही कौन दे रहा है, सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33, इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिब अनकुम रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला, इस कुरान ने गवाही दी उनकी इस्मत की, उनकी पाकीजगी की, उनके मुस्तफा होने की, उनके मुस्तफा होने की। बस इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, गौर से सुनिएगा, इज कामत फी महराबहा, जब भी जनाबे ज़हरा सलाम अलैहा महराब इबादत में खड़ी हो जाती, ज़हर नूर हाल अहले समावात, उनका नूर अहले समावात को रोशन करता और वो अहले समावात सितारे रोशन होते और वो सितारे फिर जमीन को रोशन करते।
सितारे फिर जमीन को रोशन, सैयदत ताहिरा सैयदतुल मुस्तफा खुलूस की हद देख कि अहले समा रोशन हो रहा है जनाब जहरा सलाम अलैहा की वजह, और फिर अहले समा रोशन कर रहा है किसे, जमीन को रोशन कर रहा है जनाब जहरा सलाम अलैहा सैयदतुल मुस्तफा सैयदतुत ताहिरात और मकबूला। जनाब मरियम क्या थी, मकबूला थी, जनाब मरियम मकबूला थी। व तकब्बलहा बिकबूलिन हसन मकबूला, जनाब जहरा सलाम अलैहा मकबूला के उस मंजिल पे पहुंची जिस पर कोई नहीं पहुंचा। क्या कहा, इन्नल्लाह यरज़ा लिरज़ल फातिमा, जरा मंजिल देखें मकबूला होने की, खुदा राजी होता है फातिमा की रजा, मकबूला यानी उनका अमल सिर्फ मकबूल नहीं होता, मकबूल के अलावा मकाम रजा तक, मकाम मकबूला की आला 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 जो है मकाम क्या है मकबूल होने का, मकाम रजा तक हर चीज जनाब जहरा की। इन्नल्लाह यगज़ब लिगज़ब अल-फातिमा, खुदा गजबनाक होता है। मकबूल इंसान कब बनता है, जब इंसान का हर किरदार हर गुफ्तार हर चीज खुदा के यहां क्या बन जाए, मकाम रजा तक पहुंच जाए। यहां जिससे बंदा नफरत करे खुदा भी उससे नफरत करे। इन्नल्लाह यगज़ब लिगज़ब अल-फातिमा, इन्नल्लाह यरज़ा लिरज़ल फातिमा, सैयदतुल मकबूलात हुई जनाब जहरा सलाम अलैहा। बस जनाब जहरा सलाम अलैहा। और इसी तरह बय्यना, एक और सिफ्त कुरान करीम ने बयान की है, बय्यना रोशन दलील, जनाब मरियम रोशन दलील है खुदाबंदे आलम। इसी तरह रोशन दलील इस जहां की आला तरीन दलील, दलील वल मसलिल आला, ग़ारत जामिया कबीरा में आया वल मसलिल आला, जो अंबिया की सिफात हैं उनमें से आला तरीन सिफात पे फायज, सरदारी में सिफात पे फायज मोहम्मद और आले मोहम्मद। वल मसलिल आला, मसलिल आला। बस जनाब जहरा सलाम अलैहा क्या है, बय्यनात। तभी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताकीजगी की के एक कुरान ने एक सिफ्त बयान की है, क्या जनाब मरियम की क्या सिफ्त बयान की है, पाकीजा होने की। इन्न मरियम अहसनत फरजहा, जनाब मरियम ने अपने आप को पाकीजा रखा। रसूल खुदा के मशहूर सहाबी थे, शायर थे, हसान इब्ने साबित अंसारी, उन्होंने रसूल खुदा के सामने ये शेर कहे, इन मरियम अहसनत फरजहा, मरियम वो है जिसने अपने आप को पाकीजा रखा, वजाअत बी ईसा, एक बय्यना लेके आई, वो है जनाब ईसा, वो खुद भी बय्यना थी और एक बय्यना लेके आई, कबद्र दुजा चौदहवीं के चांद की मानिंद, एक बय्यना लेके आई। फकद अहसनत फातिमा, जनाब जहरा भी पाकीजा हुई बादहा, उनके बाद वजात बिसिबते, ओ दो बय्यना लेके आई, वो है इमाम हसन और इमाम हुसैन, बिसिबते नबी अल खुदा। बस जनाब जहरा सलाम अलैहा, जरा हम गौर से कुरान करीम को जाके पढ़ें, कुरान करीम में जनाब मरियम की सिफात, जनाब आसिया की सिफात, बाकी दीगर की सिफात को हम पढ़ें या तारीख में पढ़ें जाके सिफात, जनाब खदीजा की सिफात को तारीख में पढ़ें, उसके बाद हमें समझ आएगा कि जनाब जहरा का किरदार क्या है सरदारी के साथ। सबसे पहले यह चीज भी समझनी है कि रसूल खुदा सैयदुल अंबिया सैयदो वल्द आदम, औलाद आदम में से सरदार है। ये चीजें समझना जरूरी है ताकि जनाब जहरा सलाम अलैहा का मकाम समझ आ जाए। बहुत सारी सिफात ऐसी रहती हैं जिनको साजिदा हैं जनाब मरियम, कुरान करीम ने कहा
वर कोई वस जो दी, रुकू करने वाली है जनाबे मरियम। इसी तरह रुकू करने के हवाले से सबसे अफजल जनाबे सैयदा ताहिरा जनाबे ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा कि मेहराब इबादत में जब इबादत अंजाम देती थी, इबादत के लिए खड़ी होती थी भूखी और प्यासी, कि वो भूख और प्यास उन पर असरअंदाज नहीं होती थी कुर्ब खुदा खालिस होने में, मुखलिस होने में, कि वो तासीर थोड़ी भी उनकी भूख और प्यास की आती और वो उस इबादत में खुलूस खत्म करती है, ऐसा बिल्कुल नहीं। सैयद साजिदा सैयद राकियात एक वो थी जनाबे मरियम सलामुल्लाह अलैहा के रिस्क आ रहा था खुदावंद आलम के पास, एक वो थी जिनके पास रिस्क था, वो यतीम असीर और मिस्कीन को दे रही थी और उसके बाद भूखी रही, रोजे रखे, सारा कुछ, उसके बाद रिस्क इलाही आया। आपको सरदारी के साथ समझ आएगी, जरा गहराई से जाके नजर डालें हम कि सरदारी कहां से साबित हो रही जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। कुरान को समझना बड़ा जरूरी है, कुरान पे गौर करना बड़ा जरूरी है कि जनाबे मरियम सलामुल्लाह अलैहा जनाबे ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का आपस में फिर आप निस्बत दें कि ये सैयदा कैसे बनी, इनका किरदार क्या था मुरब्बी होने के लिहाज। जनाबे मरियम भी मुरब्बी थी लेकिन जनाबे फातिमा भी मुरब्बी हैं। मुरब्बी में सैयदा कौन है? जनाबे ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मुरब्बी होने में, कि इमाम हसन और इमाम हुसैन की जो तरबियत की है कि वो अफजल बने हैं जनाबे ईसा के वारिस बने हैं जनाबे ईसा सलामुल्लाह अलैह के। बस जहन में रखिएगा उस किरदार को, उस तरबियत को, उस मौके पे बड़ा जरूरी है देखना और समझना। उम्मे अबीहा कैसे बनी, ये अहम तरीन फजीलत है उम्मे अबीहा, सैयदतुल वजूद की मां बन रही हैं, हुज्जत बन रही हैं, हुज्जत है तमाम आइम्मा पे। हम इंशाल्लाह कल हम बयान करेंगे कैसे हुज्जत है, कैसे हुज्जत है और कैसे आइम्मा ने इमाम अली ने हुज्जत बनाया। बस खुदा बंदे आलम से दुआ है कि हमें कुरान समझने की तौफीक अता फरमाए, कि ताकि हम कुरान को समझें और इस रूह से समझें, इस लिहाज से समझें ताकि हमें जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का किरदार समझ आए। जब हम दूसरी औरतों को समझेंगे, दूसरी खवातीन को समझेंगे तो हमें किरदार किसका समझ आएगा आला तरीके से जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन अहले बैत तय्यिबीन अत्ताहिरीन।